हाँ तो भाइयों ऐसा है कि मेरे गांव में कुत्तों की संख्या ज़्यादा हो गई। दिव्य पुरुष कहे तो कम है, क्योंकि तो इनका दर्जा जो होता है ये इंसानों से बढ़ के होता है। इन्हें डीओजी डॉग कहा जाता है। डॉग मतलब चलिए चलिए उठिए, चाय का टाइम हो गया, उठिए ना, चलिए चाय पीने चलिए चौक पर बिरिंदा चाय के होटल में। ये देखिए इनसे मिलिए। अरे रुके रुके, भागे नहीं, हम आपको वायरल करेंगे। सुनिए ना, हो सुनिए सुनिए सुनिए। सर जी प्लीज भागिए नहीं, इधर आइए सर, इधर आइए तो सही।